It is really, really tasty. Second thing. ऐसी हसीन हो जिसको छू लो उसको हसीन कर दो। ये ऐसे ही बुलवा लेती हूँ। चाहती हो दुनिया में कोई भी क्यों खरा। बहुत लोग कहते हैं कि स्वीट पोटैटो का टेक्सचर हार्ड होता है, पर मेरे पास विंटर्स के लिए एक बहुत ही इजी और टेस्टी रेसिपी है। निकली हो लेकिन किस्मत किसी की अपनी है धुन में तुम आशा। ये शौक